इतने बड़े बड़े ये क्या बाइक चलाते हैं इसमें नहाएंगे कैसे बन। खाना पीना लाना चाहिए तो मैगी बॉल के खाई दिया। सो गाइस, तो अब हम जा रहे हैं, डे 2 है हमारा। तो कल हमारा ट्रैक कंप्लीट हो गया था, बहुत ज़्यादा थक गए थे हम लोग करीब 11 बजे करीब सोए, फिर 1:30 बजे करीब उठे, मैं, गोलू भाई और मोनी भाई। फिर 2-3 बजे तक फिर यश भाई भी उठ गए थे और सॉरी भाई भी उठ गए थे। फिर हम दूसरी बार सोए 6 बजे करीब, 6-7 बजे करीब हमें प्यारी सी नींद आई। फिर हम 9:30 बजे करीब उठे। तो अभी हम थोड़ी देर में मुँह हाथ धोते हैं। जो डे 2 है हमारा, उधर हम जाएंगे जोशीमठ और तपोवन जाएंगे। भाई यहाँ पे सबसे बेस्ट चीज़, सिग्नल नहीं पकड़ रहे थे लेकिन हमें टाइम मिला एक दूसरे से बात करने से। मतलब फ़ोन चल रहे होते हैं हमारे, हम बात नहीं कर रहे होते, हम स्टोरी डाल रहे होते हैं इंस्टा में पर, लेकिन भाई हम आराम से बैठ रखे बातचीत कर रहे हैं प्यार से एकदम। 1:30 बजे करीब मतलब बातचीत कर रहे हैं पाँचों एक दूसरे से। भाई मेरे को तो नींद आ गई थी बहुत तगड़े करके, मैं तो सो गया था। भाई बंदा 3:30 बजे करीब उठ के बोल रहा है 9:30 बज गए, हम वहाँ से बोल रहे 11 बज गए उठ जाओ। इधर टाइम देखा 3:30 बजे रखे। रेडी हो चुके एकदम, रेडी हो भाई। अच्छा सामान एक एक करके मिल रहा मेरा कुछ सामान बैठ के नीचे जा रहा था। वही मैंने कल इनकी जुराब सुखारा, मेरे को लगा कि मेरी सुखा रहा मैं और मैंने सुबह देखा मेरा तो पोपट कट गया। मैं तो उल्टा ये सोच रहा, मैंने कहा मैं रात को टेंशन हुई, मैंने कहा जुराब यार कैसे करूंगा। सुबह उठा सरप्राइज, मैंने कहा बढ़िया, गोलू ने सुखाई। गोलू भाई को लगा कि मेरी जुराब है, आराम से सुखा रहे गोलू भाई ऐसे करके। मैं बोला भाई मैंने देखा भाई मेरी भी ग्रे कलर की है पर कंपनी अलग है। भयंकर, ये क्या हो गया, ब्रांड एक्सचेंज हो गया किसी के साथ। रात को यार ग्रे और व्हाइट का पता नहीं चल रहा था भाई, क्योंकि लाइट एक ही थी इसलिए। तो भाई हम उस साइड गए थे, उस चोटी के तरफ, उससे भी ऐसा थोड़ा और ऊपर है। और बता यही रहे कि भैया कि यही है चंसिला। रात को 3 बजे बैठ गए हम, गोलू का क्या चिपका रहे, माउंट लगा रहे हैं हम इसमें। माउंट लगा रहे। और भाई नींद नहीं आ रही, मैंने कहा गोलू भाई उठ रहा है। और MCL पत्थर बन रखी पहले और मिक्स नहीं हो रखी। और बाद में आके फिर हमने धूप में बैठे हम आराम से। तो ओपी भाई ये हमारे, इन्होंने भाई बहुत मदद करी हमारी। कुछ लोकेशन है, अब जाने की तैयारी कर रहे हैं। तो इस रिजॉर्ट का नाम है अमर रिजॉर्ट। तो मैं आपको प्रिफेयर करूँगा, आप इधर आइए। ये थोड़ा सा ही आगे चोपता से करीब 1-2 किलोमीटर ही आगे है। इस जगह का नाम भूलकन है। तो आप इधर आइए और गूगल में जरूर सर्च कीजिए अमर रिजॉर्ट। ठीक है भाई जी, बाय बाय। चले भाई, चलो। तो भाई हमें तो मज़ा आया। सबसे पहले तो हमारा ये अचीवमेंट पूरा हुआ कि हम चंद्रशिला हमने पहले दिन क्लियर कर दिया, क्योंकि सेकंड डे अगर हम इस दिन करते चंद्रशिला तो जोशीमठ जाने में हमारी हालत ख़राब हो जाती, क्योंकि पाँव में दर्द होता। क्यों भाई? तो मैंने इनको पहले ही बताया कि भाई एक काम करते हैं, पहले दिन चलते हैं चोपता चंद्रशिला, फिर उसके बाद हम फिर जोशीमठ जाएंगे तपोवन में नहाने, जो वहाँ पे गर्म पानी का तालाब है। उसमें आराम से नहा के फिर जो थर्ड डे होगा उसमें हम जाएंगे जोशीमठ वापस आके नरसिंह मंदिर में हम पूजा करेंगे, फिर हम घर वापस ही जाएंगे। रात को इतनी खतरनाक प्यास लगी, पानी था, हम कोल्ड ड्रिंक पी रहे थे। वहाँ पे गिद्ध है भाई, इतने बड़े बड़े ये। हम इसको ना, हम दोनों, गोलू भाई कह रहे ये बाज है, मैं बोल रहा चील है। भाई जब इसको हमने देखा भाई, ये तो हमको हवा में उड़ा के ले जाएगा भाई। ऊपर उड़ रहा है एक, नहीं वो देख, वो उड़ रहे हैं, वो उड़ रहे हैं। गिद्ध और बाज दोनों उड़ रहे हैं। वो गिद्ध है। अबे ये देखना, ये तो बाज उड़ रहे हैं। कौन है? गिद्ध है भाई। ये गिद्ध मुंडी देख, उसने अपनी मुंडी झुका रखी है। गिद्ध भाई साहब। चलते हैं भाई जोशीमठ की तरफ। अभी हमने बिस्किट ही खाए खाली। खाना पीना हम सोचे पीपल कोटी में करें। जो इस जगह का नाम है वो बुलखान है। तो आपको मैं प्रिपेयर करूँगा, आप यहाँ रुक सकते हैं। बाय, अब चलते हैं हम जोशीमठ की तरफ। बाय बाय। तो यहाँ पे पेट्रोल पंप है, तो वहाँ पे भी हम पेट्रोल भरवाते हैं। और सॉरी थोड़े पीछे तो आते हैं, उनका पेट्रोल भराते, फिर हम पेट्रोल आगे भरेंगे पीपल कोटी। हाँ तेरे चल जाएगा पीपल कोटी तक, ठीक है। इनका भरवा देते हैं यहीं पे। ATM तो हो रहा, तो यहीं पे मतलब बेसिक चीज़ें मिल गई है। पेट्रोल हो गया, ATM हो गया। पेट्रोल भराते हैं और पैसे निकालते हैं, फिर चलते हैं हम पीपल कोटी के लिए। क्या बाइक चलाते हो यार भैया, मजा आ गया। मैं क्या करूँ यार, तुमको भी कहाँ से सीखा क्या है भाई, बचपन से गुण है हमारे ऊपर। अब भगवान भोलेनाथ की कृपा है मेरे ऊपर कि क्या बोलूँ, हर चीज़ का टैलेंट दे रखा है उसने।
यार भैया मजा आ गया आपके साथ बैठ के। कोई नहीं, अब तुम चलाओ जोशी वर्ता। बाहर राइडिंग कर रहे थे बाहर साथ चला के हमें भी अनुभव हुआ। कहीं वो उधर के लिए निकल के ऊपर के लिए कल तो इनको पढ़ना था आपको। उधर के लिए कौन का मतलब कौन सा का होता है? अजीब सा गाँव था यार वो। और सड़क अजीब सी थी भाई, NH की सड़क पता चल जाती है नेशनल हाईवे की। तो गाइस होटल ढूंढता फिर मिलता आपसे। तो गाइस फाइनली एक अच्छा सा होटल मिला है हमें। तो खाना पीना आ गया हमारा, धीरे धीरे करके एक थाली ने हम 5 थाली ऑर्डर करी हुई, जिसमें थाली में रोटी, सलाद, कड़ी, दाल फ्राई और सब्जी और थोड़े चावल आएंगे अभी। तो अभी हम खाते हैं पीते हैं और थोड़ी देर में आपसे मिलते हैं। बाय बाय। हो चुका हमारा, अब चलते हैं भाई जोशीमठ की तरफ। तो गाइस खाना पीना हो चुका है और मज़ा आ गया भाई, सही था भाई, प्राइस भी सही। तो बिल पे कर दिया हमने, अब जा रहे हैं अपनी बाइक की तरफ। बाइक हमने एकदम आगे कर रखी खड़ी, टहल के जाएंगे, थोड़ा खाना बचाएंगे अपना। क्यों गोली भाई? अब यहाँ पे मुँह हाथ धोते हैं मस्त करके। यहाँ पे गोलू भाई मुँह हाथ धोते हुए पूरा एकदम पोजीशन बना के। क्या हो गया? उधर से सही है धोने के लिए। हाँ अरे तो गोलू भाई ने अपना सर भिगा दिया है। भाई मज़ा आ रहा है भाई, इतना ठंडा भी नहीं लगा है ना। मन कर रहा है इसमें ना जाए, पर चलो बीमार पड़ रहा है लग। और तो भाई सर धो के एकदम मज़ा आ गया। पहले लगा कि नहीं धोता हूँ, पर गोलू भाई को देख के भाई मन कर गया कि धो दूँ अपना सर। भाई एकदम रिलैक्स हो गया, गर्मी अब नहीं लग रही इतनी भाई, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी हमको। क्यों गोलू भाई? और मोनू भाई ने भी अपना सर धो ही दिया। मज़ा आ गया यार, मन कर रहा है इसमें ना जाए, पर साला पता चला बीमार पड़ रहे जाते जाते। गोरखकुंड में नाराज हो तपोवन भाई, तपोवन में गर्म पानी में नहाएंगे आराम से। तो बस वो आते हैं तो मैं आपको सीधा जोशीमठ में मिलूंगा। तो गाइस जोशीमठ तो हम पहुंच चुके हैं। तो हम जिन्होंने हमारा रूम अरेंज करा था बस वो भी आ रहे हैं। अपना सामान रख के फिर हम जाएंगे तपोवन की तरफ, और तपोवन में हम गर्म पानी के स्नान करके फिर इधर आएंगे, फिर रात का खाना पीना खाएंगे। हमें मिल चुकी रूम की चाबी। ऐसे कुछ रूम है, यहाँ पे 5 बेड लगा रखे हैं सेपरेट। तो गाइस हम गर्म पानी के स्रोत में पहुँच चुके हैं, तो अभी हम नहाएंगे यहाँ पे। पर हम कल सुबह भी आएंगे यहाँ पे नहाने, फिर हम नरसिंह मंदिर में जाएंगे। गर्म पानी भाई, तो सोचा था कभी गर्म पानी में नहाएगा ऐसे? तभी तो। अरे तू नहाएगा रे। एक और था आगे, इससे पहले पड़ता है, पर वो आर्टिफिशियल टाइप का कुछ था। और कल जी मिला, हमने उनसे पूछा भाई गर्म पानी के स्रोत की तरह, उन्होंने बोला यहाँ पे भी है, पर वो थोड़ा आर्टिफिशियल टाइप का हो गया। पर यार मेरे को लग रहा है ना जैसे जितना भाप निकल रहा है, आलू बॉइल कर ले हम उसमें। मतलब क्या होगा ना, हम कूदेंगे अगर तो कूदेंगे नहीं, पहले चेक करते ना कितना गर्म है, आराम से नहा लेंगे। नहा तो रहे, अंडे बॉइल कर रहे भाई, अंडे बॉइल कर रहे। नहा के देखेंगे ना पहले कैसा सीन है। क्यों? अरे नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता कुछ। ये गर्म पानी का कुंड, तो चलते हैं भाई अंदर। हाय ये तो कुछ ज़्यादा ही भाप ला रहा है। आजा मनो, आजा। बस सीढ़िया भाई एकदम प्रॉपर। ओ भाई यहाँ तो कुछ ज़्यादा ही बोल रहा है पानी। देखो है किधर इसका मेन स्रोत। अब यहाँ तो ऐसी है सिंपल। अबे कुंड के नाम पे तो ये है बे यहाँ। इसमें नहाएंगे कैसे बन? तो गाइस हमारा यहाँ पे थोड़ा सा पोपट हो गया है। इसमें नहाना मतलब अपनी जांग और अपने गले को जलाना समान है। यहाँ पे अभी क्या हुआ, 2 लोग आए, आलू उन्होंने नीचे डाले, आलू नीचे डाले बॉयल कर लिए, अंडे नीचे डाला बॉयल कर लिए। हम दोनों वहाँ से देख, गोलू मैं देख रहे भाई कर रहा तो करा कह रहा ना। हम आए यहाँ पे उंगली डाली भाई, उंगली जल गई बस लगभग। हमने एक अंकल जी से पूछा कि अंकल जी गर्म कुंड का पानी का है, गर्म पानी का मिलेगा स्रोत? उन्होंने बोला इधर है एक जगह पर आर्टिफिशियल तरीका है। उनको लगा कि हम भी अंडे बॉयल करने के लिए आ रखे हैं। यहाँ तो अपना शरीर बॉयल हो जाएगा। इन्हें बोले नहाना है भाई, कल अब देखते हैं क्या सीन होता है। अभी पहले वो नीचे वो जो गौरी कुंड वाला दिखा रखा है उधर लिखा हुआ है, वहाँ चेक करके आते हैं। गोलू भाई वहाँ चेक करके आएंगे। कह रहे हैं लेकिन कहते हैं कि आर्टिफिशियल भी है ना। आर्टिफिशियल भी है, हाँ वहाँ पे एक बार चेक करेंगे हम है कि नहीं। क्योंकि भाई कल सुबह मैं यहाँ पे नहाने के लिए सोचा था। कल हम फिर आ रहे हैं तो फिर से टाइम वेस्ट ना हो हमारा इसी वजह भाई ये देख कर से। फिलहाल वर्थ इट है ये भी। अरे नहीं वो सब तो सही है। अभी होता क्या हुआ, उनको लगा कि हम अंडे और आलू बॉयल करने के लिए आ रहे हैं।
भाई ऐसा उबल रहा है पानी। पहले मैं आया ना अंदर, मैंने सोचा इसके अंदर घुसेगा कैसे, बट ठीक है, चलो कोई नहीं भाई, गर्म पानी का स्रोत ऐसा होता है प्रॉपर। नेचुरल चीज है। तो भाई हाँ हाथ सेक रहा बस पानी, बस सेको सेको, कुछ ही नहीं, बस हमें अपने लिए खाना पीना लाना चाहिए था, इसमें मैगी बॉईल करके खानी थी यार, बिल्कुल अंडे ला के बॉईल करने थे यार। बिल्कुल सीधा उसमें। तो भाई हाँ हाथ सेक रहा बस पानी, बस सेको सेको, कुछ ही नहीं, बस हमें अपने लिए खाना बिल्कुल अंडे ला के बॉईल करने थे यार। बिल्कुल। सीधा उसमें। पर लेकिन कोई नहीं, ये भी दिखावे में बड़ी बात है भाई, जिसमें अंडे बॉईल कर सकते हैं, क्यों आलू बॉईल कर सकते हैं। तो भाई चलते भाई फिर गौरी वाले में, ठीक है चलो।